अभी देखो ये बारिश लग गई है। मौसम सही है, मजेदार मौसम है, लेकिन अपना ये विंडशील्ड वाइपर सही नहीं है गाड़ी का। बहुत अच्छा लग रहा है। और आप लोग कैसे फील हो रहे हैं? ये जरफ एरिया है, मेजबान जरफ। कैसे लगा आप लोगों को? बहुत अच्छा है, जबरदस्त, फुल मूवमेंट है। यहाँ पे बारिश बहुत कम हो रही है हमारा। बारिश न होने की वजह से यहाँ कुछ फसल भी नहीं होता है, दरख्त भी नहीं होते, बस ये खजूर लगाते हैं और खजूर का भी स्पिरिटी लाइन से पानी देते हैं। ग्रीन घास लगाते हैं। यहाँ का मौसम मोस्टली गर्म होता है, हॉट होता है।